आज हमारे पास है एक रेड बॉर्न आउल, जिसे हिंदी में खलिहानी उल्लू भी कहा जाता है। इसको हम लोगों ने दिन के वक्त रेस्क्यू किया था। जैसा कि हम सब जानते हैं, उल्लू दिन के वक्त देख नहीं पाते हैं। ऐसे में जैसे ही रात हुई, हम लोग इसको रिलीज करने वाले हैं। यहाँ पर हम लोग इसे अपने घर के पास में ही रिलीज करेंगे, क्योंकि इसे कहीं दूर ले जाने की जरूरत नहीं है। खुद ब खुद उड़ करके अपने अनुकूलित वातावरण में चले जाएगा। इसलिए ज़्यादा वक्त न गवाते हुए हम लोग इसे ज़मीन पर छोड़ेंगे। उसके बाद ये खुद ब खुद उड़ करके यहाँ से चले जाएगा। और आप देख सकते हैं, जो उल्लू है वो पूरी तरह से आज़ाद है और उड़ करके अपने अनुकूलित वातावरण में चले गया। हमने इस उल्लू को इसके वातावरण में रिलीज किया, जिसके लिए वीडियो पर एक लाइक तो बनता है। और नीचे फॉलो बटन पर आप लोग क्लिक करके फॉलो कर सकते हैं ऐसे ही और वीडियोस के लिए। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।